बिल्डर ने प्राइवेट कॉलोनी काटी, रोड दिखाकर महंगे प्लाट बेच डाले, मालिकों से रोड की कीमत पहले ही वसूल ली, बाद में विकास प्राधिकरण ने अधिग्रहण किया और मुआवजा बिल्डर को मिल गया। यानी कि बिल्डर का दोहरा फायदा और प्लाट मालिकों को नुकसान। क्या प्राइवेट कॉलोनी में बनी रोड का मुआवजा बिल्डर को मिलना चाहिए या उस प्लाट मालिक को जिसने रोड देखकर महंगा प्लाट खरीदा? आज हम इसी मुद्दे पर कानूनी रूप से कानून क्या कहता है, नियम क्या कहता है, इसी मुद्दे पे चर्चा करेंगे। इससे पहले आपसे अनुरोध है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और अपने जानने वालों को शेयर कर दीजिएगा। शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करने के लिए ज़्यादातर मैं वीडियो में बोलता नहीं हूं, लेकिन आप लोगों के कॉल मेरे पास आते हैं। आप सभी लोग जानते हैं मैं निःशुल्क आप लोगों की सेवा करता हूं, निःशुल्क आपको जानकारी देता हूं। तो दोस्त, आपका एक लाइक, एक सब्सक्राइब मुझको मोटिवेशन देता है, मुझको और आप लोगों को जानकारी देने की प्रेरणा को बढ़ाता है। तो देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, कानून क्या कहता है इस मुद्दे पर। मेरे भाइयों, मेरे प्रिय मित्रों, आज हम उस खामोश लूट की बात करेंगे जो प्राइवेट कॉलोनियों में खुलेआम हो रही है। बिल्डर या प्राइवेट कंपनी ने रोड दिखाकर आपको महंगे दामों में प्लाट बेचा और जब उसी कॉलोनी का विकास प्राधिकरण ने अधिग्रहण किया तो रोड के रूप में बची जमीन का मुआवजा बिल्डर यानी प्राइवेट कंपनी ने ले लिया। अब सवाल यह है कि क्या यह कानूनन सही है? क्या प्लाट मालिक का कोई हक नहीं? चलो अब हम कानूनी प्रक्रिया समझते हैं। नियम क्या कहता है, नियम पर बात करते हैं, कानून पर बात करते हैं। नंबर 1, रोड दिखाकर प्लाट बेचना क्या साबित करता है? जब आपकी रजिस्ट्री में लिखा होता है रोड फेसिंग प्लाट, तो इसका सीधा मतलब है रोड की कीमत पहले ही प्लाट मालिक से वसूली जा चुकी है। यानी रोड कोई फ्री चीज नहीं है, इसका पैसा प्लाट के रूप में आपने बिल्डर या प्राइवेट कंपनी को चुकता कर दिया है। नंबर 2, कानून क्या कहता है? भूमि अधिग्रहण कानून 2013 पढ़िएगा आप लोग, उसमें साफ लिखा है, भूमि अधिग्रहण कानून 2013 कहता है मुआवजा उसी व्यक्ति को मिलेगा जिसे वास्तविक नुकसान हुआ है। इसलिए नैतिक और कानूनी रूप से रोड का भी मुआवजा प्लाट मालिक का बनता है, ना कि बिल्डर या प्राइवेट कंपनी का। पॉइंट नंबर 3, अब प्लाट मालिक क्या करे? अगर आपकी कॉलोनी में मुआवजे को लेकर गलत तरीका अपनाया जा रहा है दोस्त, तो आप अपनी रजिस्ट्री उठाइए, यानी अपना बैनामा देखिए, लेआउट प्लान देखिए और सीधे से आप कानूनन एक आरटीआई डाल दीजिए। आरटीआई डालने के लिए या किसी भी अन्य जानकारी के लिए आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर आपको मिल जाएगा। आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप पे भी हम आपको जानकारी निःशुल्क प्रदान करते हैं। किसी भी समस्या के लिए हम आपके साथ खड़े हुए हैं। आप कॉल कर सकते हैं, हमें मैसेज कर सकते हैं।
हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और हमारा मोबाइल नंबर भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और लास्ट तक अगर आ गए हैं वीडियो में तो आपको नंबर स्क्रीन पर भी दिख जाएगा। आप आरटीआई डालिए या फिर आप डीएम को एक आवेदन भी लिखित शिकायत कर सकते हैं, उसका भी पीडीएफ मैं आपको बता दूंगा, दे दूंगा और डालने की प्रक्रिया भी बता दूंगा। अगर आज हम लोग चुप रहेंगे तो बिल्डर और सिस्टम दोनों मिलकर इसका फायदा उठाएंगे, लेकिन अगर सवाल उठेंगे तो नियम बदलेगा। ये लड़ाई एक प्लाट की नहीं, हक और इंसाफ की है दोस्त। इस लड़ाई में हम सभी लोगों को मिलकर आवाज उठानी होगी। ज्यादातर लोग यही सोचते हैं कि किसी भी कॉलोनी में बची हुई जमीन का मुआवजा सीधे बिल्डर या प्राइवेट कंपनी को जाएगा, लेकिन जब हम लोग मिलकर इसके खिलाफ आवाज उठाएंगे, आरटीआई डालेंगे, शिकायत करेंगे या कोर्ट केस करेंगे तो आर्टिकल 2013 भूमि अधिग्रहण अधिनियम 2013 के कानून में यह लिखा है कि मुआवजा उसी व्यक्ति को होगा जिसका सबसे ज्यादा नुकसान हुआ है। इस कानून के तहत हम लोग अपनी जंग को जीत सकते हैं। बस जरूरत है हमें जागरूक होने की, हमें संगठित होने की। आप लोगों से आशा करेंगे हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो फिर से रिक्वेस्ट है, अगर अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं और जो भी विकास प्राधिकरण से ग्रसित परिवार हैं, लोग हैं, उनको ये वीडियो आप भेज सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। हमारा पूरा वीडियो देखने के लिए, अपना प्यार भरा समय देने के लिए आप सभी मित्रों का हृदय की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे फिर किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय।